कविता वाह वाह की मोहताज होती है, कविता वाह वाह की मोहताज होती है, जिंदगी में किसी के साथ की आस होती है। वह कविता ही क्या जिसे सुनने पर कोई दीवाना ना हो, वह कविता ही क्या जिसे सुनने पर कोई दीवाना ना हो, और वह जिंदगी ही क्या जिसमें किसी के नाम का तराना ना हो। कविता में शब्दों के साज से ही लय होती है, कविता में शब्दों के साज से ही लय होती है, और जिंदगी भी किसी के साज से ही तय होती है। कविता सुनने वाला एक ही शख्स काफी है, कविता सुनने वाला एक ही शख्स काफी है, जो जिंदगी भर का साथी है, क्योंकि कविता वाह वाह की मोहताज होती है, और जिंदगी में किसी के साथ की आस होती है। देखिए, मुझे लफ्जों को समेटना नहीं आता, अपनी बात तुझसे कहना नहीं आता। मुझे लफ्जों को समेटना नहीं आता, अपनी बात तुझसे कहना नहीं आता। तुझे देखकर मैं यूं ही होश खो देता हूँ, तुझे देखकर मैं यूं ही होश खो देता हूँ। कुछ कहना तो दूर मैं हिलना डुलना छोड़ देता हूँ। सामने जब भी तू आती है मेरी जान तो यूं ही निकल जाती है। पर तुझे देखे बगैर चैन भी तो नहीं आता। अपनी बात तुझसे कहना नहीं आता, क्या करे मुझे लफ्जों को समेटना नहीं आता। देखिए, जब उसके बाद इंसान बोलने की हिम्मत करता है ना, और तब तक अपनी बात नहीं बोलता जब तक सामने वाला जब तक रिस्पॉन्स नहीं देगा, आप लोग अपनी मतलब कोई भी इंसान अपनी बात बोल नहीं पाता है। उस पर एक कविता पढ़ता हूँ। तुझे कुछ कहने की हिमाकत न होती, हिमाकत मतलब हिम्मत, जरूरत है ना। अगर तुझे पाने की दिल में चाहत न होती, तुझे कुछ कहने की हिमाकत न होती, अगर तुझे पाने की दिल में चाहत न होती, देखकर हमको तुम भी इतना न मुस्कुराते, अगर तेरे दिल में भी हमारी आहट न होती। देखिए, इतना सब होने के बाद भी इंसान अपनी बात बोलने की हिम्मत नहीं करता है, जब तक अपना दिल ना बोले। मतलब दिल आखिर में क्या होता है, दिल है कि मानता नहीं वाली बात है। तो एक क्यूट सा प्रपोजल सुने। देखकर तेरी खूबसूरती ये दिल संभल ना पाया, आहिस्ता आहिस्ता फिसला और उसने मुझे समझाया। ध्यान करना, उसने मतलब दिल ने मुझे समझाया। भाते हो तुम उसे जिसे आज तक कोई ना भाया, देखकर तड़पन उसकी मैं भी रह नहीं पाया। सोचा दिल की बात बोल ही दूं, राज सारे खोल ही दूं, लो दिल की बात कहने मैं आया, क्या तुम बनोगी मेरी छाया। अंतिम चार लाइनें पढ़ूंगा। देखिए, जब प्यार हो गया, सब कुछ हो गया, और लास्ट में पता चले कि आप जिसे पसंद करते थे वो सही में उतना अच्छा नहीं है, है ना, तो अधिकांश लोग क्या करते हैं कि सारा दोष अपनी किस्मत को दे देते हैं, होता है ऐसा, है ना। तो उस पर एक कविता है, गमे किस्मत पर तो जमाना रोता है, किस्मत का भी क्या कोई ठिकाना होता है। तेरे चेहरे की मासूमियत से हमने तेरी खूबसूरती का मुआयना किया था, पर तेरा दिल तो बदसूरत है, तो बदसूरती का भी क्या कोई दीवाना होता है, गमे किस्मत पर तो जमाना रोता है। थैंक यू।